Assalamualaikum, hello, hi, and welcome back to my channel with an amazing video. In today's video, we are going to discuss about fat soluble vitamins. So, in vitamins, we have categorized it into fat soluble vitamins and water soluble vitamins. So, in today's video, we are going to discuss about the fat soluble vitamins. So, the fat-soluble vitamins include vitamin A, D, E, and K. Fat-soluble vitamins play integral role in a multitude of physiological processes such as vein, bone health, immune function, and coagulation. So, हमारी body के जितने भी physiological functions होते हैं, जिसमें हमारी vision आ जाती है, ठीक है? अगर हमारा इनमें से किसी भी, जैसे vitamin A की deficiency हो जाए, तो आपको night blindness हो सकती है. तो हर एक vitamin की deficiency किसी ना किसी disorder से relate करती है. So first of all, vitamin A may include carotenoids and retinoids. Or vitamin A is required for the maintenance of normal mucous membrane and for normal vision. It occurs naturally only in the foods of animal origin such as liver. Liver is a very good source of vitamin A. If anyone has blurry vision or किसी की नजर कमजोर है या फिर उसे धुंधला नजर आता है तो उसके लिए vitamin A के लिए जो liver है, जिगर है, वो बहुत अच्छा है. होल मिल्क इसमें आ जाता है, एग योक्स आ जाती हैं, आपको अंडे का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए. देन बट द बॉडी कन्वर्ट्स सर्टेन कैरोटीनॉइड्स स्पेशली बी कैरोटीन टू वाइटामिन ए. और वेजिटेबल्स में कैरेट एक बहुत अच्छा सोर्स है वाइटामिन ए का. Then we have vitamin D. The active form of vitamin D promotes intestinal absorption of calcium and phosphorus and influences bone mineralization. So, अगर आपको जोड़ों में कोई मसला हो रहा है, जोड़ों का कोई दर्द है या फिर आपकी bones porous हो रही है, then definitely आपको vitamin D की deficiency है. छोटी उम्र में भी बच्चों को अगर कोई इशू इस तरह का फील होता है कि उनके जोड़ों में दर्द होता है या फिर कोई भी उन्हें ऐसा मसला फेस करना पड़ता है, उनकी बोन्स वीक हैं, तो उनके लिए विटामिन डी के जो सोर्सेज हैं वो उन्हें देने चाहिए ताकि उनकी जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी उसे फुलफिल किया जा सके. देन विटामिन डी अकर्स इन टू फॉर्म्स दैट आर इक्वली वेल यूटिलाइज्ड इन द बॉडी. विटामिन डी टू एडकोकैल्सिफेरॉल, और ये प्रोड्यूस होता है कमर्शियली बाय अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस ऑफ द प्लांट स्टेरॉयल एर्गोस्टेरॉल एंड द विटामिन D3 कोलीकैल्सिफेरॉल, जो कि प्रोड्यूस होता है या फॉर्म होता है एक्शन ऑफ सनलाइट से, क्योंकि धूप भी बहुत अच्छा सोर्स है जिससे हम कुछ अमाउंट में जो है वो विटामिन डी भी अपनी बॉडी में प्रोड्यूस कर सकते हैं. And then we are talking about the sources of vitamin D. Vitamin D occurs naturally only in the animal foods such as liver, butter, fatty fish. The fish containing high levels of cholesterol or fatty acids as glycerides and egg yolks. So, अगर आपको विटामिन डी की डेफिशिएंसी फील हो रही है, आपके कहीं पर भी जॉइंट्स में पेन है, आपकी बोन्स जो है वो पोरस हो रही है, ऑस्टियोपोरोसिस का आपको इशू है या फिर रिकेट्स का कोई भी इशू है, जो कि डिजीजेज हैं जो विटामिन डी की डेफिशिएंसी से कॉज होती हैं, तो उसके लिए आपको विटामिन डी के सोर्सेज लेने चाहिए. Then we have vitamin E. Vitamin E is an important antioxidant that is thought to protect polyunsaturated fatty acids from oxidative destruction. जो कि भी polyunsaturated जितने भी fatty acids हैं उन्हें oxidative destruction से रोका जाता है, जो कि cell membrane में हो जाए तो then definitely इसके consequences होंगे. तो vitamin E की जो activity है वो food में वो किस लिए है, वो tocopherols या फिर tocotrienols से है, जो कि compound है plant से originated. Then इसके sources में हमारे पास vegetable oil आ जाता है, wheat cream, and then almonds, then peanuts, cabbage, sweet potatoes, ये जो हैं इसके sources हैं. आप इनमें से कोई भी consume कर सकते हैं अगर आपको vitamin E की deficiency है. then इसके functions में क्या आ जाता है, ये body का जो cells हैं उन्हें protect करता है damage होने से और improve करता है हमारे immune system को. अगर आपकी immunity weak है then आपको vitamin E के जो भी sources हैं, जैसा कि हम लोगों ने पढ़े हैं, sweet potatoes हो गया, peanuts हो गया, cabbage हो गया, तो ये sources हैं. vegetable oils बहुत अच्छा है, आप as फूड भी इन्हें यूज़ कर सकते हैं, अपने फूड में इंक्लूड कर सकते हैं. देन ये प्रोटेक्ट करता है कैटरेक्ट्स को, कैंसर एंड अल्जाइमर डिजीज को, एथेरोस्क्लेरोसिस को, क्योंकि डेफिनेटली जब हमारी बॉडी के सेल डैमेज हो सकते हैं देन हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें भी इशू आ सकता है, जिसकी वजह से हमारे एथेरोस्क्लेरोसिस हो सकता है. देन ये प्रोटेक्ट करता है हार्ट बाय प्रिवेंटिंग ऑक्सीडेशन ऑफ एलडीएल, एंड क्योंकि ये डिस्करेज करता है प्लाक फॉर्मेशन को ऑन आर्टरी वॉल्स. देन इसका हमारे जो कार्डियल सिस्टम है हमारा, उसके साथ बहुत ज़्यादा लिंक है. अगर आपको हार्ट का कोई इशू है देन आपको विटामिन ई के सोर्सेज जो हैं वो उनका यूज़ करना चाहिए.
विटामिन ई स्टोर्ड इन सेल मेम्ब्रेन, इन एडिपोज टिश्यू, सेलुलर एंड सब सेलुलर मेम्ब्रेन। देन इसकी डेफिशिएंसी जो है वो लीड टू डीजनरेटिव चेंजेस इन ब्लड कैपिलरीज। आपकी ब्लड कैपिलरीज इससे इफेक्ट हो सकती है, नर्वस सिस्टम इफेक्ट हो सकता है, रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर्स हो सकते हैं या फिर मिसकैरेजेस भी आपको हो सकते हैं। इन टूडेज वीडियो वी आर जस्ट रीडिंग इट ब्रीफली डैट के कौन कौन से फैट सॉल्युबल विटामिन हैं, उनके सोर्सेज क्या हैं और उनके जो है वो फंक्शंस क्या हैं। नेक्स्ट वीडियोज में हम लोग हर एक को जो है वो कम्प्रिहेंसिवली एक्सप्लेन करेंगे, उनकी जो डेफिशिएंसी से डिजीजेज हो सकती हैं, उन डिजीजेज के बॉडी पे क्या इफेक्ट्स होंगे। तो आप लोग कीप ट्यूनिंग एंड कीप वॉचिंग। सो देन विटामिन के इज नीडेड इन द लीवर फॉर फॉर्मेशन ऑफ सेवरल ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स। इट इज फाउंड इन नंबर ऑफ नेफ्थाक्विनोन डायरी derivatives. The human body can obtain vitamin K from dietary sources as well as through synthesis by the gut microflora. जो आपका हमारे गट के अंदर जो माइक्रोफ्लोरा है वो भी जो है वो सिंथेसाइज करता है विटामिन के को। देन इसकी टाइप्स में हमारे पास K1 आ जाता है, फाइलोक्विनोन आ जाता है, देन K2 है मेनाक्विनोन, देन K3 है मेनाडायोन, देन K4 है। K1 इज अ येलो विस्कस ऑयल प्रेजेंट इन प्लांट्स, देन K2 इज सेंसिटाइज्ड बाय बैक्टीरिया एंड प्रेजेंट इन स्मॉल इंटेस्टाइन ऑफ एनिमल्स एंड ह्यूमंस। इट इज 75% एक्टिव एज K1। K3 is synthetic product and crystallized as yellow needles from alcohol and petroleum ether. Then we have K4 is also synthetic product and can be used by intestinal bacteria to form K2. Okay, next, the sources of vitamin K are green leafy vegetables. वैसे भी हमें अपनी लाइफ में ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का इंटेक ज्यादा है क्योंकि आयरन का भी रिच सोर्स है। इसमें हमारे पास कैबेज आ जाती है, स्पिनिच आ जाती है, केल आ जाती है, देन पीस जो है वो भी बहुत अच्छा सोर्स है, सोयाबीन ऑयल, ऑलिव ऑयल एंड बीफ लिवर एंड द ग्रीन टी। डेफिनेटली आपको इन तमाम चीज़ों को अपनी डेली रूटीन में नहीं कर सकते, ठीक है, अपनी वीकली रूटीन में इनका एडिशन ज़रूर करना चाहिए क्योंकि आप अपनी लाइफ की मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करना चाहते हैं, देन डेफिनेटली आपको अपनी डाइट को भी मॉडिफाई करना पड़ेगा। सो इसके फंक्शंस क्या हैं? इट इज़ एंटी हेमरेजिक, मतलब अगर आपको हेमरेज का कोई इशू है तो आपको अगर तो डेफिनेटली आप में जो विटामिन के की डेफिशिएंसी थी। इट हेल्प्स इन ब्लड क्लॉटिंग एंड प्रिवेंट्स इंटरनल ब्लीडिंग। इट फॉर्म्स प्रोथ्रॉम्बिन एंड अदर ब्लड क्लॉटिंग प्रोटीन्स। इट इज़ इन्वॉल्व्ड इन बायोसिंथेसिस ऑफ प्रोटीन्स इन प्लाज्मा, बोन्स एंड किडनी। सो स्टेबिलिटी में इट इज़ फोटो रिएक्टिव एंड RDA फॉर अडल्ट 1 माइक्रोग्राम पर kg ऑफ बॉडी वेट जो है वो हमें इसका इंटेक करना चाहिए। देन इसकी डेफिशिएंसी से लीवर डैमेज हो सकता है, हेमरेजिक कंडीशन हो सकती है और इसकी टॉक्सिसिटी में ज़्यादा मतलब नाउन नहीं है। हेल्दी अडल्ट शुड नॉट टेक इट सप्लीमेंट्स ऑन देयर ओन, क्योंकि अगर कोई चीज़ आपको रिकमेंड की गई है देन आप इसके सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। देन दीज आर द फूड्स जिनमें विटामिन के जो है वो हाई है, केल हो गया, कॉलीफ्लावर हो गया, ब्रोकली एंड स्पिनच, दीज आल आर गुड। यह स्ट्रेंथन करते हैं बोन्स को, प्रिवेंट करते हैं ओबेसिटी को, स्ट्रेंथन करते हैं इम्यूनिटी को, रेगुलेट करते हैं RBC इन द बॉडी एंड लोअर ब्लड प्रेशर। So that's all for today's video. In the next video, we will discuss about comprehensively about the deficiencies, the diseases, their symptoms and their side effects on body. So keep tuning, keep watching. Allah Hafiz.